बाद 70 साल तक जी सकता है, लेकिन सिर्फ 40 साल की उम्र में ही इसके पंख और पंजे कमजोर हो जाते हैं। इसके नाखून बहुत लंबे हो जाते हैं और पंख इतने भारी हो जाते हैं कि वह उड़ या शिकार नहीं कर पाता। ऐसी सिचुएशन में ईगल भूखा मर जाता है, लेकिन ईगल हार नहीं मानता। वह अपनी चोंच को पत्थर से टकर टकर कर तोड़ देता है और खून बहने के बावजूद अपने नाखूनों को पत्थर से रगड़कर छोटा कर देता है। उसे भी बहुत खून बहता है, लेकिन वह हिम्मत नहीं हारता। लगभग 6 महीने बाद नया चोंच और नए नाखून आ जाते हैं। वह अपने नाखून से उन पंखों को काट देता है जो उड़ने लायक नहीं रहे। इसमें भी बहुत दर्द होता है, लेकिन 7-8 महीने बाद नए पंखों और नाखूनों के साथ वह फिर से शिकार करना शुरू कर देता है। इस प्रकार मृत्यु की सिचुएशन में भी वह हार नहीं मानते और 70 साल तक जीवित रहते हैं।